दोस्तों वो दिन दूर नहीं जब जल परियां अपने समंदर के घर से निकलकर हमारी इस दुनिया में आ जाएगी और वो इन जैसे लड़कियों से अजीब तरह की दोस्ती करने लग जाएगी। दरअसल दोस्तों बात कुछ ऐसी होती है कि इस लड़की को जल परी देखने का बहुत ही ज्यादा शौक होता है और यह उसके लिए किसी भी हद तक जा सकती है। और दोस्तों कुछ दिन पहले इस बात पर इस लड़की ने अपने घर वालों से भी लड़ाई की होती है, जिसके बाद इसके घर वाले और ये अपने लिए एक जल परी वाला ड्रेस बनाने में लग जाती है, क्योंकि इसे लगता है कि अगर मैं वो ड्रेस पहनकर बीच के पास जाऊं तो कोई जल परी उसे देखकर मेरे पास आ जाएगी। तो ये हैरान कर देने वाला ड्रेस इसने तैयार कर ही दिया है। पर इसे देखने से पहले दोस्तों तुम एक दिन भूखे रहकर देखो, तुम्हें अपने आप उन पैसों की कीमत पता चल जाएगी कि वो बाप तुम्हारे लिए कितनी बार भूखे पेट सो जाता है। तो आज उस भोले से बाप के लिए एक लाइक और फॉलो सब्सक्राइब कर देना, साथ ही कमेंट में ये वाला इमोजी जरूर भेजना। तो दोस्तों देखो अब आखिरकार इस लड़की ने इस ड्रेस को कैसा बनाया होता है।